Hello everybody, welcome at Abhimanyu IAS, the leader in the preparation for the UPSC and State Civil Services examinations, which has produced more than 2200 selections in a time span of just 23 years since its beginning in 1999. Before moving ahead, let me share an important information with you. At Abhimanyu IAS, we are commencing fresh batches for the UPSC and State Civil Services preliminary and main examination targeting 2023-24. This will be a one-year course which will be available through both offline and online mode. At Abhimanyu IAS, we are providing a 7 days free trial class also. If you want to join, you may click on the link given in the description. मेरा नाम डॉक्टर एच एस सिद्धू है. मैं अभिमन्यु IAS में इंटरनेशनल रिलेशंस एंड इंडियन इकोनॉमी टीच करता हूँ. I have been mentoring the civil services aspirants for more than 15 years and I have authored many books also for the UPSC and state civil services exam preparation. Now at Abhimanyu IAS, we have commenced an extremely valuable series on issues and analysis. In this series, we discuss those topics which are considered very much important for the UPSC and state civil services preliminary and main examinations. सो आज मैंने जो टॉपिक डिस्कशन के लिए सिलेक्ट किया है वो इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड टॉपिक है, विच कम्स अंडर द जनरल स्टडीज़ पेपर 2 ऑफ द यूपीएससी सिविल सर्विसेज मेन एग्जामिनेशन. एंड द नेम ऑफ द टॉपिक इज सी पैक चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर कंसर्न्स ऑफ इंडिया. सो लेट अस स्टार्ट अ डिस्कशन ऑन टूडेज टॉपिक. So, China-Pakistan Economic Corridor is a multimodal infrastructure project which is about 3,000 km long corridor. It connects China's Xinjiang province, which is in the western part, with the Gwadar port, which is on the Arabian Sea in the southern part of Pakistan. So, this CPEC is a part of the China's Belt and Road Initiative. In fact, this is a very important or the key project in the China's Belt and Road Initiative, and seeing its importance, it is known as a crown jewel of the Belt and Road Initiative of China. So, CPEC intends to promote connectivity across Pakistan with a network of roads, railways, oil and gas pipelines, energy and industrial infrastructure development projects also. So, CPEC helps China to access the Arabian Sea, particularly Western China, from where it may have access to Indian Ocean, Middle East and Africa. So, अब तक जो हमने डिस्कस किया है वो ये है कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर एक मल्टी मॉडल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है जो चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का पार्ट है, जिसको चाइना ने 2013 में स्टार्ट किया था. और ये CPEC चाइना के, पर्टिकुलरली वेस्टर्न चाइना के शिनजियांग प्रोविंस को ये कनेक्ट करता है गवादार पोर्ट से, विच इज़ इन द पाकिस्तान ऑन द अरेबियन सी. एंड ये जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है, ये बेसिकली चाइना को एक एक्सेस देता है, एक अल्टरनेटिव मैरीटाइम रूट देता है. एंड चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के थ्रू चाइना अरेबियन ओशन को टच कर सकेगा, एंड After that, from there, China may enter into the Indian Ocean, and China may enter into the Middle East also through the Persian Gulf region, and it may enter into the Africa also from Gwadar to Arabian Ocean to Indian Ocean and then Africa. So, this is the importance of this China-Pakistan Economic Corridor. And as far as this China-Pakistan Economic Corridor is concerned, I would like to say that this project is a strategic opportunity for China and it is important for Pakistan. So how? Basically, this creates a symbiotic relationship between the two countries. Symbiotic relationship ye hai ki China ko ek alternative sea route chahiye tha, kyunki ab aaj ki date mein jo China ke paas jo sea route hai, that is from the ports of China, which is in the eastern part of the country, and that is through the South China Sea and Strait of Malacca. Strait of Malacca is a very important choking point and it connects the
इंडियन ओशन विद द पैसिफिक ओशन। एंड हम सबको मालूम है कि साउथ चाइना सी एंड स्ट्रेट ऑफ मलाका को लेकर के बहुत सारे कंसर्न्स हैं चाइना के एंड ऑफ द अदर कंट्रीज एज वेल, बिकॉज साउथ चाइना सी और द इंडो पैसिफिक रीजन है जो, इस रीजन में यूएस इज़ आल्सो वन ऑफ द मेजर स्टेक होल्डर्स एंड यूएस इज़ कम्पीटिंग विद चाइना एंड इन द वेक ऑफ द प्रेजेंट यू कैन से सिनेरियो ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन द टू कंट्रीज, सो दैट रूट विच इज़ थ्रू द स्टेट ऑफ दैट रूट विच इज़ फ्रॉम इंडियन ओशन थ्रू स्टेट ऑफ मलाका टू साउथ चाइना सी टू चाइना, and that route has become very much sensitive today, and the security of that route is also concerned. If it is concerned for us and for the US, then it is obviously for the China also. So in that sense, China was looking for an alternative sea route for you can say secure trade and for fulfillment of its needs of energy supply from this Persian Gulf region, which is the hub of the energy resources, you can say. So one point is that it is a strategic from that part also. And the second thing is that the western part of China was not having direct access to any sea so far, because wo entire China ke through cross ho karke इनको वो ईस्टर्न पार्ट में जाना होता था और वहाँ से इनको सी एक्सेस मिलती थी। सो ये जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है, ये एक इजी एक्सेस देता है चाइना के वेस्टर्न प्रोविंस को सी की, एक यू कैन से इजी एक्सेस देता है। सो दिस इज़ द वन इम्पॉर्टेंट पॉइंट फॉर चाइना, वी कैन से इन दिस रिस्पेक्ट। And as far as the Pakistan is concerned, Pakistan's economy is a growing economy, and for that Pakistan was requiring a huge investment for building of infrastructure for the oil and gas pipelines construction, and there are the energy needs of the developing economy of Pakistan as well. Pakistan was not having sufficient capital for all this, and China is there to fulfill those needs of the Pakistan through this China-Pakistan economic corridor. And moreover, this will be a great project which is considered so far by China, by the Pakistan, to provide employment to Pakistani youth and to improve the lot of the Pakistani people by providing them a better living and by the development of the industrial projects in Pakistan. So that is why in this week we can say that it is a strategic opportunity for China, and it is important for Pakistan, and it is a worry for India. A worry for India because of India's sovereignty, territorial integrity and security related issues, we can say that it is a worry for India. And moreover, in the present scenario, the relations between India and China are not so good, and differences are there. Even a standoff is there in the Ladakh region between India and China, and India's relations with Pakistan are also not good since India and Pakistan got independence since then. So now there is India's concerns. So what are the India's concerns? India ke jitne bhi concern hain CPEC se related, wo sabhi ke sabhi security ko lekar ke hain. सो वो क्या कंसर्न है? सो पहला कंसर्न तो ये है कि चाइना एंड पाकिस्तान के बीच है जो डायरेक्ट टेरिटोरियल लिंकेज नहीं है. सो चाइना पाकिस्तान को एक्सेस करता है थ्रू द कश्मीर टेरिटरी, एंड पाकिस्तान चाइना को एक्सेस करता है थ्रू द कश्मीर टेरिटरी. एंड दिस पार्ट ऑफ द टेरिटरी विच रन्स थ्रू द Pakistan occupied Kashmir. Okay, you know this is a Kashmir territory, the white part in the map, you can say. Basically Kashmir territory is an Indian territory, and a part of this Kashmir territory, which is known as the Pakistan occupied Kashmir, is in the illegal occupation of Pakistan since 1947, and this China-Pakistan economic corridor runs through that. और जब चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को प्लान किया, कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की, इवन एट दैट टाइम नेदर चाइना नॉर पाकिस्तान
कंसिडर्ड इट नेसेसरी टू कंसल्ट इंडिया. ओके, सो किसी ने भी भारत को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया. सो दैट इज़ वाई, क्योंकि ये प्रोजेक्ट इंडिया की टेरिटरी के बीच में से निकलता है, जिसको इंडिया क्लेम करता है एंड जो पाकिस्तान की इलीगल ऑक्यूपेशन में है. सो दैट इज़ वाई दिस इज़ ए कंसर्न फॉर इंडिया एंड इंडिया कंसिडर्स दैट दिस सी पैक वायोलेट्स द इंडियाज सॉवरेनिटी एंड टेरिटोरियल इंटेग्रिटी एंड देयर फोर इंडिया हैज़ इशूज विद दिस सी पैक एंड दिस इज द प्राइमरी रीजन दैट वाई इंडिया हैज़ नॉट ज्वाइन द चाइनाज बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव. सो द नेक्स्ट कंसर्न विच इज़ देयर दैट इज़ द चाइनाज डेट ट्रैप पॉलिसी, क्योंकि हमने देखा है कि चाइना अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू डिफरेंट कंट्रीज में ह्यूज इन्वेस्टमेंट करता है और जो होस्ट कंट्री है वो चाइना के डेट ट्रैप में चला जाता है. एंड अभी अभी हमने देखा है कि श्रीलंका में जो इकोनॉमिक क्राइसिस है, श्रीलंका इकॉनमी इज़ ऑलमोस्ट बैंकक्रॉप्ट नाउ एंड द रीज़न बिहाइंड दैट क्राइसिस इज़ आल्सो द चाइनाज डेट ट्रैप यू कैन से. सो इंडिया इज़ कंसर्न्ड विद इकोनॉमिक नॉन वायबिलिटी ऑफ मैनी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव प्रोजेक्ट्स इंक्लूडिंग दोज इन द चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर दैट हैव लेड टू ए डेट ट्रैप सिचुएशन. सो दैट इज़ वाई इंडिया का ये हमेशा कंसर्न रहता है कि इंडिया के जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं पर्टिकुलरली, राइट, सो उन कंट्रीज़ में जो चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स हैं उनकी इकोनॉमिक वायबिलिटी बनती है या नहीं. अगर उनकी इकोनॉमिक वायबिलिटी होगी तो दैट विल बी गुड फॉर दोज कंट्रीज़, अदरवाइज दैट विल बी ए प्रॉब्लम फॉर दोज कंट्रीज एंड प्रॉब्लम फॉर यू कैन से इंडिया एज वेल. ओके, बिकॉज अगर श्रीलंका जैसी हालत अगर इंडिया के पड़ोसी कंट्रीज में होती है, श्रीलंका इज़ आल्सो द नेबर ऑफ इंडिया, तो भारत को के बहुत सारे कंसर्न बन जाते हैं. पहला कंसर्न तो है कि बहुत सारे जो वहाँ से लोग हैं जो वो माइग्रेट कर जाते हैं, सो उसका बर्डन इंडिया की इकोनॉमी के ऊपर आता है. एंड सेकेंड थिंग इज़ दैट बिकॉज इंडिया इज़ ए मेजर कंट्री इन द साउथ एशियन रीजन, सो अगर कुछ ऐसा होगा तो उन कंट्रीज़ में पावर्टी, बेरोज़गारी फैलेगी और उन कंट्री में जो लॉ एंड ऑर्डर्स की प्रॉब्लम आएगी, उन कंट्री में टेररिज्म, नक्सलिज्म फैलेगा. सो वो अल्टीमेटली आकर के उसका इफेक्ट इंडिया पर भी होगा. सो दिस इज़ द अनदर कंसर्न ऑफ इंडिया इन दिस पर्टिकुलर रिस्पेक्ट. एंड द नेक्स्ट इज़ वी कैन से दैट डेवलपमेंट ऑफ गवादार पोर्ट स्ट्रेंथन्स चाइनाज स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स. सो चाइना की एक स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी है एंड इट इज़ सेड दैट इंडिया आल्सो बिलीव्स दैट थ्रू इट्स स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी चाइना इज़ एनसर्कलिंग इंडिया एंड कंटेनिंग इंडिया फ्रॉम थ्री साइड्स. ओके, थ्री साइड्स, दैट इज़ फ्रॉम द बे ऑफ बंगाल साइड, फ्रॉम द सदर्न साइड दैट इज़ वेयर इंडियन ओशन इज़, एंड फ्रॉम द दिस वेस्टर्न साइड वेयर द अरेबियन सी इज. ओके, सो इट इज़ एनसर्कलिंग. ओके, सो चाइना ने ऑलरेडी अपनी स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी के थ्रू यू कैन से म्यांमार में चाइना अपनी पोर्ट्स डेवलप कर रहा है, बांग्लादेश में चाइना कोशिश में है एंड श्रीलंका में हम्बनटोटा पोर्ट का मेंशन आता है, एंड अभी अभी जो ये गवादार पोर्ट हो गई अरेबियन सी में. सो दैट मीन्स ये एक इंडिया का इम्पॉर्टेंट सिक्योरिटी कंसर्न बन जाता है, बिकॉज वी आर नॉट हैविंग गुड रिलेशंस विद चाइना, वी आर हैविंग बॉर्डर इशूज़ विद चाइना एंड इवन वी हैव फॉट ए वॉर विद चाइना आल्सो इन द पास्ट एंड वी आर नॉट हैविंग गुड रिलेशंस विद पाकिस्तान आल्सो. सो इन दैट वे अगर कोई ऐसी स्ट्रेटजी चाइना बनाता है जो इंडिया को एनसर्कल कर रहा है जिसके थ्रू चाइना इंडिया को कंटेन करना चाहता है, सो दैट इज़ ऑब्वियसली ए वरी फॉर इंडिया एंड दैट इज़ ए कंसर्न फॉर इंडिया एज वेल. एंड द नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज़ दैट इंडिया की ये भी एप्रीहेंशन है कि जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के थ्रू पास करता है. पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है जो वो इंडिया की टेरिटरी है, इंडिया उसको क्लेम करता है और अगर उस रीजन में डेवलपमेंट होती है, रोड नेटवर्क डेवलप होता है, तो उस रीजन में जो ट्रांसपोर्टेशन, लोगों की मूवमेंट है, जो दैट वुड बिकम ईजियर. एंड पाकिस्तान से हमें ये एप्रीहेंशंस हैं क्योंकि पास्ट में हमने ये प्रूव भी किया है दैट पाकिस्तान इज़ द नर्सरी ऑफ टेररिज्म, इट इज़ ब्रीडिंग टेररिज्म एंड इंडिया
is a victim of the Pakistani sponsored terrorism. Okay, so and this is the reason ke agar us region mein aur development hoti hai, logon ki movement easy hoti hai, to us region ke through you can say पाकिस्तान को इंडिया को डिस्टेबल करने के लिए और डिस्टेबलाइज करने के लिए इंडिया को ये जो एंटी इंडिया एलिमेंट्स को एक्सपोर्ट करना इजी हो जाएगा इंडिया में. सो दिस इज़ द अनदर कंसर्न. एंड द नेक्स्ट इज दैट नाउ बोथ चाइना एंड पाकिस्तान हैव एग्रीड टू एक्सटेंड द चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर टू अफगानिस्तान एज वेल. बिकॉज अभी उन्होंने एक मीटिंग की थी आई थिंक जुलाई 2022 में, और उस मीटिंग में उन्होंने इस बात के ऊपर अपनी सहमति बनाई कि हम इसको थर्ड पार्टीज़ को इन्वॉल्व करेंगे. जब थर्ड पार्टीज़ की इन्वॉल्वमेंट की बात आती है तो पहले अफ़गानिस्तान की बात आती है, बिकॉज US के जाने के बाद अफ़गानिस्तान में एक स्पेस क्रिएट हुआ है, चाइना उस स्पेस को ऑक्यूपाई करना चाहता है. एंड मोर ओवर पाकिस्तान एंड अफ़गानिस्तान के रिलेशंस यू कैन से पर्टिकुलरली द तालिबान के रिलेशन पाकिस्तान से हैं, जो वो कंपैरेटिवली अच्छे रिलेशन हैं. पाकिस्तान ने तालिबान को सपोर्ट भी किया है. सो दैट इज़ व्हाई इन दैट वे अगर चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को अगर एक्सटेंड किया जाता है अफ़गानिस्तान तक, तो इसके इंडिया के लिए दो कंसर्न बनेंगे. वन कंसर्न इज़ दैट इंडिया की सॉवरेंटी का जो कंसर्न है. पहले चाइना एंड पाकिस्तान ने इंडिया की सॉवरेनिटी कंसर्न को इग्नोर करते हुए चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के थ्रू यू कैन से क्रॉस करवाया है. एंड दोनों ने इंडिया को कंसल्ट करने की ज़रूरत भी नहीं समझी, इंडिया की अनुमति की ज़रूरत भी नहीं समझी इसके ऊपर. एंड अब अगर पाकिस्तान भी इसमें इन्वॉल्व हो जाता है तो दैट मीन्स पाकिस्तान इज आल्सो यू कैन से अंडरमाइनिंग द सॉवरेनिटी ऑफ इंडिया एज फार एज द टेरिटरी ऑफ पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर इज कंसर्न. ओके, सो दैट मीन्स अफगानिस्तान भी इन्हीं के साथ हो जाएगा. ओके, बिकॉज इन्वेस्टमेंट इन्वॉल्व है, इकोनॉमिक इंटरेस्ट इन्वॉल्व हो जाएंगे. सो दैट मीन्स ये चाइना पाकिस्तान अफगानिस्तान इट मीन्स इस बात को नहीं मानेंगे कि ये जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है दिस इज़ एन इंडियन टेरिटरी. ओके, सो दैट मीन्स इंडिया का सॉवरेनिटी का इशू है एंड इंडिया की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी का इशू है. एंड जो दूसरा कंसर्न है इसके, अगर चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को अगर एक्सटेंड करते हैं, पेशावर को काबुल से लिंक करते हैं, सो देन क्या है कि जो अफ़गानिस्तान अंडर तालिबान है जो उसके ऊपर हम रिलाई नहीं कर सकते, बिकॉज दैट इज़ आल्सो एन एक्सपोर्टर ऑफ टेररिज्म. सो वहाँ से भी जो एंटी इंडिया एलिमेंट्स हैं जो, सो वो इस कॉरिडोर के थ्रू इंडिया में एंटर हो सकते हैं, इंडिया को डिस्टेबलाइज करने की साजिशें हो सकती है, और अफ़गानिस्तान से यू कैन से ड्रग्स, काउंटरफीट करेंसी एंड अदर एंटी इंडिया एलिमेंट्स में एंटर इन टू इंडिया. सो दैट इज़ आल्सो वन मेजर कंसर्न फॉर इंडिया. द अनदर कंसर्न इज़ दैट अभी जो पाकिस्तान के अंदर चाइना के जो सी पैक प्रोजेक्ट है इसकी अपोजिशन हो रही है एक सेक्शन की तरफ से, एंड दैट इज़ वाई वहाँ कई बार लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम्स भी आती हैं. कई बार जो वहाँ चाइनीज़ पर्सोनल जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के अंडर जो प्रोजेक्ट्स हैं उनके ऊपर जो काम कर रहे हैं उनके ऊपर अटैक भी होते हैं, तो इनकी सिक्योरिटी को लेकर के अभी चाइना ने पाकिस्तान से डिमांड की थी कि हम एक चाइना की एक सिक्योरिटी कंपनी बनाएंगे और पाकिस्तान उस चाइना की सिक्योरिटी कंपनी को अलाउ कर दे, सो दैट वो जो सिक्योरिटी कंपनी है चाइना की वो पाकिस्तान के अंदर जो चाइना के एम्प्लॉयज़ हैं इस सी पैक के ऊपर काम कर रहे हैं तो वो उनकी सिक्योरिटी का ध्यान रखेगी. बट एक बार तो पाकिस्तान ने उसको अलाउ नहीं किया है, बट अगर ऐसी प्रॉब्लम इंक्रीज़ होती है, मींस यू कैन से एस्केलेट होती है, अगर जो वहाँ जो चाइना के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके ऊपर अगर अटैक्स बढ़ते हैं, सो देन ऑब्वियसली
चाइना पाकिस्तान को प्रेशराइज़ करेगा, पाकिस्तान को रीथिंक करना पड़ेगा, और अगर पाकिस्तान चाइना को अलाउ कर देता है तो देन चाइना के सिक्योरिटी पर्सोनल, भले वो प्राइवेट कंपनी के अंडर हों, वो जब पाकिस्तान में आएंगे तो इंडिया के लिए एक कंसर्न रहेगा, बिकॉज नॉर्थ में चाइना खुद है, वेस्ट में पाकिस्तान, पहले पहले भी पाकिस्तान के साथ हमारे रिलेशन ठीक नहीं है, अब चाइना के सिक्योरिटी पर्सोनल भी वहाँ होंगे, भले वो प्राइवेट ही हों तो वो भी आ जाएंगे, उधर स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स है, तो दैट मीन्स ये इंडिया का कंसर्न बनता है। सो चाइना डिमांड्स पाकिस्तान टू परमिट ए चाइनीज़ प्राइवेट कंपनी इन पाकिस्तान फॉर द सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ऑफ चाइनीज सिटीजन्स वर्किंग ऑन सीपैक प्रोजेक्ट्स। दो पाकिस्तान हैज़ रिफ्यूज टू ग्रांट सच परमिशन, बट वर्सनिंग सिक्योरिटी कंडीशंस विल कंपेल द पाकिस्तान गवर्नमेंट टू रीथिंक ऑन इट। इफ़ दिस हैपन्स इट विल बी थ्रेटनिंग टू इंडिया इन दैट केस। सो दिस इज़ द पॉइंट देयर। एंड द नेक्स्ट कंसर्न ऑफ इंडिया इज़ दैट इंडिया इज़ होस्टिंग सम G20 इवेंट्स इन जम्मू एंड कश्मीर, बिकॉज अभी इंडिया है जो आने वाले कुछ मंथ्स में G20 की प्रेजिडेंटशिप आएगी इंडिया के पास। सो इंडिया उस प्रेजिडेंटशिप के चलते हुए कुछ इवेंट्स को जम्मू एंड कश्मीर में होस्ट करने का इंडिया का प्लान है। सो दोनों पाकिस्तान एंड चाइना ने इसके ऊपर ऑब्जेक्शन रेज किए हैं। सो ये एक क्लियर इंडिकेशन है कि चाइना एंड पाकिस्तान जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर इंडिया की जो यू कैन से सॉवरेनिटी है उसके ऊपर क्वेश्चन रेज करते हैं। सो दिस इज़ वेरी क्लियर फ्रॉम दिस, राइट? बिकॉज जब चाइना एंड पाकिस्तान, जब पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में से चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को क्रॉस करवाते हैं विदाउट इवन कंसल्टिंग इंडिया, सो देन इन दैट केस, राइट? सो ये जो कश्मीर टेरिटरी है, सो उस केस में तो ये टेरिटरी डिस्प्यूटेड नहीं है चाइना के लिए। एंड जब वहाँ इंडिया G20 की एक्टिविटीज़ प्लान करता है, वो भी उस रीजन में जो अभी इंडिया के ऑक्यूपेशन में है, कश्मीर का रीजन, तो उसको लेकर के चाइना कहता है कि ये एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, दैट इज़ वाई इस टेरिटरी में इंडिया का G20 एक्टिविटीज़ को होस्ट करना वो इंडिया के लिए वो इलीगल है, अनलॉफुल है। सो ये चाइना का जो स्टांस है ये इंडिया के लिए एक मेजर कंसर्न बनता है इन दिस रिस्पेक्ट। ओके, सो देन फिर इंडिया अब क्या कर रहा है इसको लेकर के, राइट? सो ऑब्वियसली जब चाइना की एफर्ट्स ये हैं, चाइना इंडिया को एनसर्कल कर रहा है, चाइना इंडिया की सॉवरेन राइट्स को वायोलेट कर रहा है, चाइना इंडिया की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को लेकर के सेंसिटिव नहीं है, चाइना इंडिया के सिक्योरिटी इश्यूज को लेकर के सेंसिटिव नहीं है, इंडिया ने सीपैक को लेकर के चाइना के सामने कंसर्न रखे हैं, चाइना उन कंसर्न्स को अभी तक इग्नोर करता आया है, सो देन इन दैट केस ऑब्वियसली इंडिया को सोचना पड़ेगा, इंडिया को अपनी कोई काउंटर स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी, चाइना को काउंटर वेट करना होगा इंडिया को। ओके, सो इन दैट केस इंडिया हैज़ ऑलरेडी ज्वाइंड वेरियस ग्रुपिंग्स इन द रीजन। सो बहुत सारे ग्रुपिंग्स को हमने ज्वाइन किया है। सो वो ग्रुपिंग्स हैं, एंड इंडिया ने कुछ अपने प्रोजेक्ट्स भी लॉन्च किए हैं वहाँ। ओके, सो वो कौन सी ग्रुपिंग्स हैं, कौन से प्रोजेक्ट हैं, जैसे चाबहार पोर्ट है, इंडिया इज़ डिवेल्पिंग चाबहार पोर्ट इन द विसिनिटी ऑफ गवादार, चाबहार पोर्ट इज़ इन ईरान। एंड इंडिया हैज़ बिकम ए मेम्बर ऑफ द क्वाड, इंडिया हैज़ इनिशिएटेड प्रोजेक्ट मौसम आल्सो, एंड दिस BCIM दैट इज़ द बांग्लादेश चाइना इंडिया म्यांमार कॉरिडोर, दिस इज़ देयर, एंड एशिया अफ्रीका इकोनॉमिक कॉरिडोर आल्सो। सो दीज आर द वेरियस एक्टिविटीज़ विच इंडिया इज़ यू कैन से परसुइंग एट प्रेजेंट जस्ट टू काउंटर वेट चाइना इन द वेक ऑफ द सीपैक एंड द सिक्योरिटी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी एंड सॉवरेनिटी रिलेटेड कंसर्न्स अराइजिंग फ्रॉम द सीपैक फॉर दैट पर्पज। बट स्टिल आई वुड लाइक टू से एट द एंड दैट इंडिया इज़ अ वेरी सेंसिटिव कंट्री, इंडिया इज़ अ वेरी रिस्पॉन्सिबल कंट्री, इंडिया इज एन एडवोकेट ऑफ पीस एंड हारमोनी, एंड इट वॉन्ट्स ए ग्लोबल ऑर्डर विच इज़ फ्री फ्रॉम द आर्म्स रेस। ओके, सो इंडिया इज़ इंटरेस्टेड इन दैट आल्सो। सो इंडिया ऑलवेज बिलीव इन
resolving the issues through the process of negotiations and dialogue. So in that case, I am very much sure that India would try to pursue China through the diplomatic means, okay, to register its concerns related with the China-Pakistan Economic Corridor, right? अगर हम पहले अपने concerns को चाइना के सामने register करवाने में असफल रहे हैं चाइना की insensitivity की वजह से, you can say, तो इंडिया और भी फोर्सफुली अपनी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स के साथ अपने कंसर्न्स को रजिस्टर करवाएगा आने वाले दिनों में. एंड ऑब्वियसली राइट, सो इन दैट वे यू कैन से हम चाइना को प्रेशराइज करेंगे और इसका कोई ना कोई हम सॉल्यूशन निकालने की कोशिश ज़रूर करेंगे. एंड अभी जो इंडिया का जो हम रिस्पॉन्स देख रहे हैं, इंडिया भी अपने डिप्लोमेटिक चैनल्स के थ्रू वर्क कर रहा है चाइना को काउंटर करने के लिए. सो अभी कोई इतना बड़ा कोई डायरेक्ट थ्रेट तो नहीं है सी पैक इंडिया के लिए, बट आने वाले दिनों में अगर चाइना एंड यूएस के बीच अगर कोल्ड वार डीपन होती है, अगर यू कैन से इंडिया एंड यूएस के बीच जो फ्रेंडशिप है राइट, वो और यू कैन से सॉलिड होती है, तो इन दैट केस राइट, अगर कल को कुछ वॉर की सिचुएशंस बनती है इधर बिटवीन इंडिया एंड चाइना और बिटवीन द यूएस एंड चाइना ओवर ताइवान टेरिटरी यू कैन से, सो इन दैट केस इंडिया को सीपैक को लेकर के थ्रेट हो सकता है. या अगर कल को यू कैन से दिस पाकिस्तान के साथ अगर इंडिया के रिलेशंस ख़राब होते हैं, और भी ख़राब होते हैं, ख़राब तो है ही, अगर और भी ख़राब होते हैं, अगर हम कुछ वार की तरफ आगे बढ़ते हैं, सो इन दैट केस ये इंडिया के लिए ट्रबल हो सकता है. सो दैट इज़ ऑल अबाउट टुडेज लेक्चर. सो थैंक यू वेरी मच. एंड दिस इज़ द क्वेश्चन विच इज़ एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन. आई वुड होप यू ऑल ऑफ यू विल ट्राई टू राइट द आंसर. द क्वेश्चन इज एनुमिरेट इंडियाज कंसर्न्स इन द वेक ऑफ सी पैक. वट स्ट्रेटजी शुड इंडिया अडॉप्ट टू एड्रेस द कंसर्न्स. 200 वर्ड्स का लिखना है, 10 मार्क्स का लिखना है. सो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग ये आंसर लिखने की ट्राई करोगे, बेटर क्वालिटी आंसर लिखोगे. सो ऑल द बेस्ट एंड थैंक यू वेरी मच. विल सी यू अगेन सून. बाय.